तो अभी मैं जिस प्रॉपर्टी के सामने खड़ा हूँ, इसका नाम है मार्जोरी विला, जो कि एक हेरिटेज बिल्डिंग है, और ये है उसका फ्रंट व्यू। सामने से ये कुछ इस तरह का दिखता है। इसको कन्वर्ट कर दिया गया है एक होम स्टे में, और मैं अंदर से भी दिखाऊंगा आपको कि होम स्टे कैसा दिखता है। तो ये है इस प्रॉपर्टी की ओनर मिसेस दीपान्विता दास। तो मैडम, यहाँ पे किस तरह के रूम्स अवेलेबल है और यहाँ के रेट्स क्या है? দেখুন, অ্যাকচুয়ালি আমার এখানে চারটে রুম আছে। চারটের মধ্যে আপনার দুটো হচ্ছে থ্রি বেডেড আছে, দুটো হচ্ছে ডাবল বেডেড আছে। গুড মর্নিং, আমি দ্য হেরিটেজ মার্জরি ভিলার ওনার বলছি, দীপান্বিতা দাস রয়। ওখানে টোটাল চারটে আপনার রুম আছে। চারটে রুমের মধ্যে দুটো হচ্ছে আপনার কাপল রুম আর দুটো হচ্ছে আপনার থ্রি বেডরুম। তো দুটো থ্রি বেডরুমের মধ্যে একটা ভিআইপি রুম আছে, একটা সুপার ডিলাক্স আছে, দুটো কাপল রুম আছে। টোটাল মিলে নর্মালি অ্যাকোমেন্ডেশন 10 জন, আর আপনার যদি আমার থ্রি বেডরুমে 4 জন করে নর্মালি থেকে যেতে পারে, বিশাল বড় বড়। আর এখানে অফ সিজনে মোটামুটি আপনার রুম রেন্ট কাপল রুম আপনার 1200 থেকে স্টার্টিং, ভিআইপি রুম আপনার 2500 পর্যন্ত আছে। আর ফুডিং লজিং আপনার মোটামুটি আপনি 1050 থেকে স্টার্টিং, আপনার হচ্ছে টোটাল মিলে 1250 পর্যন্ত। আর সিজন টাইমে এটার রেটটা আপনার মোটামুটি আপনার লজিং হচ্ছে আপনার 2500 থেকে স্টার্টিং করে 4500 পর্যন্ত আছে, মানে অলমোস্ট ডাবল হয়ে যায় একদম। আর ফুডিং এর কিরকম পড়ে যায় নর্মাল? ফুডিং এ আপনার সিজন টাইমে মোটামুটি আপনার 1600 থেকে স্টার্টিং করে 1900 পর্যন্ত আছে পার। আচ্ছা, ঠিক আছে। রুমস গুলো একটু দেখাতে পারবেন? আমি রুমস বলতে আপনার ডাবল কাপল রুম গুলো তো আপনার আজকে আমার ব্লগ আছে, আপনার ডাবল থ্রি বেড এর মধ্যে ভিআইপি রুমটা আমি দেখে নিচ্ছি, তো বন্ধুদের দেখে দিচ্ছি। এটা আমার হচ্ছে ভিআইপি রুম। আচ্ছা, এখানে ফায়ার প্লেসও ছিল? হ্যাঁ, ফায়ার প্লেস। বাংলোটা অ্যাকচুয়ালি কিসের ছিল আগে? মানে এটা মার্জুরি ভিলা, মার্জুরি ম্যাডামের ছিলেন, মানে কোনো ব্রিটিশ? হ্যাঁ, উনি ব্রিটিশ একজন লেডি ছিলেন, যিনি আপনার ওখানকার অ্যাডমিনিস্ট্রেশনে ছিলেন। তো ওনার পরে উনি যখন ইউজ করার পরে এটা আপনার কোচবিহার রাজবাড়ির আন্ডারে চলে যায়। ও আচ্ছা, তারপরে এটা আপনার ভারত সেবাশ্রমের আন্ডারে যায়। ভারত সেবাশ্রম সংঘ এটাকে নিয়েছিল এক সময়। তারপরে তো অপশনে গেছিল বোধ হয়, না ভালো। আমার আমার অ্যাকচুয়ালি একটু ভিউ রুম, ওটা হচ্ছে এটা। হ্যাঁ, বাদ বাকি আপনার আদার্স আছে, আপনার সাইজটা থেকে বুঝতেই পারছেন। হ্যাঁ, বুঝতে পারছি জিনিস, মানে রুমটা খুবই সুন্দর আর খুবই স্পেসিয়াস। এটা আমার সেকেন্ড রুম, এটা সুপার ডিলাক্স রুম, এটা থ্রি বেডরুম, এটা থ্রি বেডরুম। হ্যাঁ, একটা সেপারেট বেড দেওয়া হয়েছে। আচ্ছা, এতে ফায়ার প্লেস আছে? হ্যাঁ, লেকিন এগুলো সবই নটানিয়াস। হ্যাঁ, এখন তো ইউজ হয় না এরকম, আগে হতো এককালে। তো এখানে চা কফি আপনারা বুক টিও সার্ভ করেন? বেঞ্চে সার্ভ করে। তাছাড়া আমাদের সিজনটা আমার এখানে ইনস্টা যে মেকআপটা আছে ওটা দেওয়াই থাকে, বন্ধুজন যদি লাগে আচ্ছা নিজেরা করে নিতে পারে। হ্যাঁ, আর তাছাড়া আপনার সিজন টাইমে আপনাদের টোটাল ইয়েও দেওয়া থাকে, আর ওয়াশরুম সব অ্যাটাচড। আপনাদের ফেসবুক পেজে দেখছিলাম কারিনা কাপুরের। এটা বোধ হয় ব্লক আছে না? ব্লক আছে আপনার এখন, মানে ফুল পুরো। হ্যাঁ, আমার বাইরেও আসে যেরকম, আপনিও বাইরে ছিলেন, ওটা আমার কিচেন। ওটা কিচেন হচ্ছে আপনার এখান থেকে, মানে যেমন একটা হোমস্টে তে হয় আপনারা খাবার টাবার প্রোভাইড করেন সবাইকে অ্যাজ পার অ্যাডিশনাল চার্জ? হ্যাঁ, না শুধু রুমই আপনার একটি খাবার প্রোভাইড নিতে পারে। হ্যাঁ হ্যাঁ, আপনাদের মেনু চার্ট আছে, মেনু চার্ট হিসাবে আপনি অর্ডার করতে পারেন, অর্ডার করলে আপনি পেয়ে যাবেন। ঠিক আছে, ওকে ওকে, থ্যাংক ইউ। চলুন, আপনার সাথে আবার দেখা হবে, ভালো লাগলো এখানে এসে। কিন্তু আপনি রাত্রিবেলা দিয়ে আমার কাছে, ঠিক আছে, কোনো ব্যাপার নয়, আপনি অ্যারেঞ্জ করে দিয়েছিলেন স্টে আমার, আর ভালো স্টেই ছিল। ওটাও আমার দাদারই একটা আছে। और यहाँ पर इनका एक डॉगी भी है, और डॉगी का नाम है स्वीटी, और ये काफी स्वीट सा कुत्ता है, और ये किसी को काटता नहीं है। और नाम स्वीटी है, ये किसी को काटता नहीं है, और अगर आप 2 दिन रह जाओ यहाँ पे तो आपके साथ इसकी अच्छी दोस्ती भी हो जाएगी।
ये फ्रंट व्यू है और यहाँ से अगर क्लियर वेदर रहे तो आपको काफ़ी अच्छे व्यूज़ देखने को मिलेंगे। और ये प्रॉपर्टी बिल्कुल ऑन रोड है और सामने जो रोड आप देख रहे हैं दैट इज़ जाकिर हुसैन रोड, और ये बगल में जो होटल है दैट इज़ होटल ब्रॉडवे एनेक्स, तो ये एक लैंडमार्क है। और उधर आगे चल करके है टीवी टावर, तो यहाँ पर सिचुएटेड है मार्जोरी विला। तो ये होम स्टे आपको कैसा लगा ज़रूर से कमेंट सेक्शन में लिख करके मुझे बताइएगा। अब बारी था यहाँ की इवनिंग और नाइट लाइफ को देखने का, तो इसकी शुरुआत की मैंने सनसेट के साथ दार्जिलिंग रेलवे स्टेशन से। यहाँ से सनसेट देखने का एक अलग ही एक्सपीरियंस था मेरे लिए। सामने बादलों के पीछे डूबता हुआ सूरज और साथ ही साथ कोहरे में छिपा हुआ पहाड़ों का नज़ारा। कुछ देर वहाँ रुकने के बाद मैं वेट करता रहा उस दिन की आखिरी टॉय ट्रेन के पहुँचने की, और फाइनली वो घड़ी आ गई। मन तो कर रहा था कि इन टॉय ट्रेन्स के साथ कुछ फोटोशूट्स करवाऊं, लेकिन सारे डब्बे बंद थे, तो सोचा कि कल क्यों ना आ जाया जाए सवेरे सवेरे और यहाँ से एक जॉय राइड की टिकट भी ले ली जाए। तो वेट करता हूँ कल सुबह आने की, तब तक चलते हैं मॉल रोड की तरफ। तो यहीं से शुरू होती है मॉल रोड दार्जिलिंग का, और इसको जवाहरलाल नेहरू रोड भी कहा जाता है दार्जिलिंग में। और ये जो सामने आप देख रहे हैं जहाँ पे केव्स लिखा हुआ है, यही है केवेंटर्स जिसके बारे में मैं सवेरे आपको बता रहा था, यहाँ का एक काफ़ी फेमस रेस्टोरेंट। तो अगर आप दार्जिलिंग आ रहे हो और आपको चाहिए एक मेमोरेबल ब्रेकफास्ट, तो यहाँ केवेंटर्स ज़रूर आना, और थोड़ा जल्दी आना क्योंकि यहाँ ब्रेकफास्ट के लिए लाइन लग जाती है। जनरली मॉल रोड में आपको हर समय भीड़ भाड़ देखने को मिल जाएगी, द प्लेस इज ऑलवेज क्राउडेड, और यहाँ पर एक से बढ़कर एक आपको गर्म कपड़ों की दुकानें और रेस्टोरेंट्स मिल जाएंगे जहाँ पर आप हैंग आउट कर सकते हो। अदर देन केवेंटर्स यहाँ पर दो अलग अलग रेस्टोरेंट और है जो काफ़ी फेमस है, महाकाल रेस्टोरेंट और कुंगा रेस्टोरेंट, और इन सब के अलावा है होप क्लिनरीज जहाँ मैं अभी थोड़ी देर में जाने वाला हूँ। तो ये आ गए हम होप ग्लेनरीज या फिर मोर कॉमनली नोन एज ग्लेनरीज, जो कि 150 साल पुराना एक हेरिटेज रेस्टोरेंट है। ग्लेनरीज वॉज एस्टेब्लिश्ड इन 1885 एंड इट इज़ अ बेकरी कम बार कम रेस्टोरेंट, आप चाहो तो यहाँ पे लंच डिनर और ब्रेकफास्ट भी कर सकते हो। तो यहाँ मैंने ऑर्डर किया है ये क्रीम रोल, फ्रूट मफिन और एप्पल पाई, और इन सब का देना पड़ा है मुझे 190 रुपये, दैट इज 190 रुपीज। तो ये रहा मॉल रोड जहाँ से अभी मैं होकर के आया हूँ। काफ़ी रश था, काफ़ी भीड़ थी, पूरा मार्केट बैठता वहाँ पर। ग्लेनरीज में मैंने कुछ स्नैक्स भी लिया बेकरी के, एंड ये आकर के यहाँ चौरास्ता में वापस मिल जा रहा है, और उधर है जाकिर हुसैन रोड जहाँ से मुझे वापस अपने होटल जाना है आज रात को। तो कुछ देर मैं यहाँ बैठूँगा चौरास्ता में ही, थोड़ा टाइम स्पेंड करूँगा फिर वापस जाऊँगा। वेल दिस प्लेस चौरास्ता इज क्वाइट सिमिलर टू
रिज ऑफ शिमला। तो शिमला का जो रिज है ना, उससे काफ़ी मिलता जुलता लगता है ये चौरास्ता। अगर आप देखोगे गौर से तो यहाँ भी काफ़ी भीड़ भाड़ आपको देखने के लिए हर समय मिल जाएगी। I don't know you anymore. दार्जिलिंग में इवनिंग स्पेंड करना वॉज नॉट बोरिंग एट ऑल। यहाँ पर आकर आप बैठ जाओ तो आपको यहाँ पे चलते फिरते लोग जो दिख जाएंगे, कुछ ना कुछ एक्टिविटीज़ करते हुए, लोग अपने बच्चों के साथ, तो कभी कोई घुड़सवारी करते हुए, आपका मन उससे काफ़ी बहल जाएगा एंड यू विल नेवर फील डल। यहाँ पे तो भाई इतनी भीड़ लगी हुई थी कि मैं क्या बताऊँ, आप खुद देख लो, यहाँ पर लोगों ने लाइन लगाया हुआ है यहाँ पे अपने अपने चॉइस के ब्रांड के बियर या फिर विस्की लेने के लिए। और ये है चौरास्ता स्टोर्स वाइन। दार्जिलिंग का ये सोलो ट्रिप वॉज नॉट एट ऑल सोलो, क्योंकि मैं इतने लोगों के बीच में था, अकेला तो महसूस हो ही नहीं रहा था। वैसे कल मुझे लौटना था अपने घर। और ये स्टैचू जो चौरास्ता के बीचों बीच लगी हुई है, ये है नेपाली कवि भानुभक्त आचार्य का। और इनको क्रेडिट जाता है हमारे रामायण को नेपाली लैंग्वेज में ट्रांसलेट करने का, तो इनके लिए एक लाइक तो जरूर बनता है।